तुम एक फोटो डालते हो, कोई लाइक नहीं। तुम स्टोरी डालते हो, हजारों लोग देखते हैं। मतलब लोग देख रहे हैं, तुम्हें नोटिस कर रहे हैं, बस वो नहीं चाहते कि तुम जानो कि वो तुम्हें देख रहे हैं। यही चीज समझनी जरूरी है। सपोर्ट और विजिबिलिटी दोनों अलग होते हैं। लोग तुम्हारा हर कदम देखेंगे, लेकिन शायद कभी लाइक नहीं करेंगे या एक शब्द भी नहीं बोलेंगे। तो चुप्पी को गायब समझने की गलती मत करना। तुम्हारा ऑडियंस उनकी एंगेजमेंट से कहीं बड़ा है। बस लगातार बनाते रहो, चाहे तालियां बजीं या नहीं। याद